दुनिया में सबसे बड़ा कौन है? मंदिर है सबसे बड़ा। मंदिर बड़ा तो धरती पर क्यों खड़ा? तो फिर धरती बड़ी है, धरती धरती बड़ी तो शेषनाग पर क्यों खड़ी? ओए शेषनाग बड़ो है, शेषनाग। शेषनाग बड़ा तो शिव जी के गले में क्यों पड़ा? शिव जी है बड़े, शिव जी बड़े तो फिर पर्वत पर क्यों खड़े? पर्वत बड़ो है रे। नहीं। पर्वत बड़ा तो हनुमान जी की उंगली